आज मैं लाई हूँ एक खास रेसिपी। दोस्तों, हर किसी को पता है कि पितृपक्ष चालू हो रहे हैं, तो ये श्राद्ध में बनाई जाने वाली रेसिपी है और नेपाल में श्राद्ध के दिन ये रेसिपी कंपलसरी बनती ही है। तो चलिए बताती हूँ ये नई रेसिपी। इसके लिए हमें चाहिए 1 कप काली उड़द की दाल। जो इडली के लिए यूज़ करते हैं वो सफ़ेद उड़द होती है, वो बिना छिलके वाली। तो यहाँ पर आपको छिलके वाली दाल लेनी है। कहीं जगह पर इसे मांस की दाल भी कहा जाता है। यहाँ पर मैंने 1 कप लिया है। आपको जितना बनाना है आप उसी हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। सबसे पहले हम जो काली उड़द की दाल है उसे पीस लेंगे। अब पिसी हुई दाल को एक बाउल में ट्रांसफ़र करें। और जब आप ये बिना भिगोए दाल पीसते हो तो वो ज़्यादा बारीक महीन नहीं हो पाती। तो अगर हल्का सा दरदरा है तो कोई बात नहीं, इसे अब हम पानी रखकर अच्छी तरह से भिगो देंगे। देखिए, हमने यहाँ पे इतना पानी रखा है कि ये दाल अच्छी तरह से भीग जाए, क्योंकि दाल को फूलने के लिए थोड़ा समय लगता है। तो इसमें थोड़ा ज़्यादा पानी रखें और इसे ढककर 15 से 20 मिनट तक दाल को फूलने के लिए रख दें। 20 मिनट हो गए हैं। देखिए, दाल ने पूरा पानी एब्जॉर्ब कर लिया है और दाल भी काफ़ी अच्छे से फूल गया है। अब इसमें रखेंगे नमक, स्वाद अनुसार रखिए। बारीक किसा हुआ अदरक। अदरक का स्वाद इस रेसिपी में काफ़ी अच्छा आता है, तो मैं सजेस्ट करूँगी कि इसे स्किप ना करें। बारीक कटा हुआ हरा धनिया, 2 चम्मच बेसन। बेसन से बाइंडिंग काफ़ी अच्छी आती है। ये बिल्कुल भी ऑप्शनल है, आप बिना बेसन के भी अच्छे से ये रेसिपी बना सकते हो। और इसे थोड़ा सा तीखा बनाने के लिए रेड चिली फ्लेक्स, इसकी जगह पे आप हरी मिर्च भी रख सकते हो। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। इसे अच्छी तरह से मिक्स करें। आप इसमें जितने अच्छे से मिक्स करोगे उतनी अच्छे से ये लम्स फ्री भी होंगे और इसमें एयर भी आ जाएगा। तो इसमें एयर होने से क्या होगा कि आपके जो फुरोले हैं वो काफ़ी फ्लफी बनेंगे। अब कढ़ाई में तेल गरम करने के लिए रख दें और तेल हमेशा मीडियम हीट पर ही गरम करें। साइड में एक कटोरी में पानी लें और जो पकोड़े का आटा है वो रेडी कर लें। पहले हाथ को हल्का सा पानी लगाएं। अब इस तरह से फुरोला का बैटर लें और उसे गर्म तेल में छोड़ दें। फिर से हाथ पानी में डिप करें और फुरोला का आटा लेकर तेल में इस तरह से पकोड़े की तरह छोड़ दें। इससे आपके हाथ में आटा नहीं लगेगा और काफ़ी अच्छे से आपके पकोड़े बनेंगे। अब इसे मीडियम फ्लेम पर पहले इस तरह से आप एक चम्मच की मदद से, अगर ये नीचे से चिपक गए हैं तो पहले इसे हल्के हाथ से इस तरह से निकालिए और उसके बाद इसे लगातार हिलाइए ताकि ये सारी जगह से अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन हो जाए। अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, तो अब हम इसे निकाल लेंगे। इसी तरह से बाकी के फुरोला यानी पकोड़ा बनाकर रेडी कर लें। ये बनाने में जितनी आसान है, खाने में उतने ही स्वादिष्ट। और इस टाइप के पकोड़े अगर आपने नहीं खाए हैं तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। आपको ये रेसिपी कैसे लगी अपने कमेंट्स में हमें ज़रूर बताएं।
अगर ये रेसिपी पसंद आए तो इस रेसिपी को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। फिर मिलेंगे एक और नई रेसिपीज़ के साथ, तब तक देखते रहिए शादास कुजीन।